फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगी काली खांसी के 10 घरेलू उपचार। उसमें से पहला उपचार है अदरक का रस और शहद मिलाकर दिन में 2-3 बार लेने से काली खांसी जल्द ही ठीक हो जाती है। दूसरा उपचार है काली खांसी होने पर बच्चों को बिस्तर पर सुलाने से पहले उसके सीने और कमर पर कपूर का तेल मिलाकर मालिश करें, काली खांसी बंद हो जाती है। तीसरा तरीका है आग पर तवा रखकर 2 लौंग भून लें, फिर उस लौंग को पीसकर शहद मिलाकर चाटने से काली खांसी को तेजी से शांत किया जा सकता है। अगला तरीका है 2 चम्मच कच्चे और बिना छने हुए सेब के सिरके को 1 कप पानी में मिलाएं। अब इसमें थोड़ा शहद मिलाकर सेवन करें। इसका सेवन दिन में 2-3 बार करें। अगला तरीका है आयुर्वेद के अनुसार काली खांसी में केसर अत्यधिक फायदेमंद होता है। इसमें एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज होती हैं जो खांसी के इन्फेक्शन को फैलाने वाले बैक्टीरिया को खत्म करने में मदद करती है। नेक्स्ट पॉइंट है 2 कप पानी में 1 चम्मच मुलेठी की जड़ के पाउडर को डालकर 5 मिनट के लिए उबालें। अब 10 मिनट के लिए इसे ठंडा होने दें और फिर छानकर सेवन करें। इसका सेवन रोज 1 बार करें। अगला उपचार है तुलसी के पत्ते और काली मिर्च समान मात्रा में पीस लें। इसकी मूंग के बराबर की गोलियां बना लें। एक गोली को 4 बार देना चाहिए, इससे काली खांसी नष्ट हो जाती है। अगला उपचार है 3 बादाम रात को पानी में डालकर रख दें। सुबह उठकर बादाम के छिलके उतारकर लहसुन की 1 कली और मिश्री के साथ मिलाकर पीसिए। इस मिश्रण को बच्चों को खिलाने से काली खांसी दूर हो जाती है। 9वां तरीका है तवे पर भुना हुआ सुहागा व मोनोलॉग मिलाकर शहद के साथ रोगी बच्चे को चटाने से काली खांसी ठीक हो जाती है। और आखिरी तरीका है एक पानी के बर्तन में 5-6 बूंदे अजवाइन की पत्तियों को तेल में डालकर उबाल लें। अब अपने सिर पर टॉवल ढककर इस बर्तन के ऊपर रखें और भाप को लंबी लंबी सांसों से अंदर लें। इससे आपको काली खांसी से मुक्ति मिलेगी। आप इन इंस्ट्रक्शंस को फॉलो कर सकते हैं और काली खांसी से छुटकारा पा सकते हैं। थैंक यू सो मच। कीप वॉचिंग टुडे फॉर मोर वीडियोस।